तो गाइस ये स्नाइपर राइफल क्विक मैच है। तो गाइस मैं ये मैच कल सुबह को खेल रहा था। तो गाइस मेरे को थोड़ा मॉन्टेज के लिए थोड़ा क्लिप भी चाहिए था और मेरे को थोड़ा प्रैक्टिस भी करना था। तो गाइस पूरा वीडियो देखना, मैं कैसे बंदों को मैं टपाटप मारता हूँ स्नाइपर से, ठीक है। तो गाइस उतरते ही मेरे को पहले एक पिस्तौल मिल जाता है और पिस्तौल से मैं एक बंदे को मैं नॉक फिनिश कर देता हूँ, ठीक है। तो गाइस मैं यहाँ पे मेरा टीममेट को रिवाइव देके बहुत जल्दी मैं कॉन्टेनर पहुँच जाता हूँ, क्योंकि कॉन्टेनर पे बहुत ज़्यादा फाइट होता है और मैं यहाँ पे वीडियो कट कर देता हूँ इसलिए, क्योंकि थोड़ा वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा। तो गाइस जॉर्ज पुल कॉन्टेनर पे सामने एक वेयर हाउस होता है जहाँ से मेरे को एक फूड मिलता है एक बंदा का। तो गाइस देखना इस बंदा को मैं कैसे पी लूँगा। Watch out! Watch out! तो गाइस यहाँ पे मेरा 2 टीममेट ऑलरेडी नॉक हो चुका था। तो गाइस इसको मैं टकीली शॉट देके मैं इसको नॉक कर देता हूँ। तो जोन यहाँ पे नहीं होता, तो मतलब जोन होता है मतलब जॉर्ज पुल सिटी के जो पीछे वाला पार्ट है वहाँ पे जोन होता है। वहाँ पे तो एकदम मैं एकदम जहर मचा दिया भाई, तुम्हारे भाई ने एकदम जहर मचा दिया वहाँ पे। तो वो वाला फाइट एकदम पूरा देख के ही जाना, ठीक है। I got supplies. I need consumables. I got supplies. I need तो गाइस मैं अभी जोन के अंदर मैं भाग रहा हूँ। फ़िलहाल तो मेरे को पानी से जाना पड़ेगा क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं है यहाँ पे। तो कार व्हीकल तो नहीं होता यहाँ पे, ये ऑलरेडी एक मोड है, मतलब स्नाइपर राइफल मोड है ऑलरेडी। तो गाइस देखना मैं कैसे मैं पेलूँगा बंदा को। तो गाइस वीडियो मैं यहाँ पे थोड़ा कट कर देता हूँ इसलिए, क्योंकि थोड़ा वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा और आप लोग भी थोड़ा बोरिंग फील करोगे वीडियो देखने में। तो यहाँ पे गाइस मैं वीडियो को थोड़ा कट कर दिया। तो अब गाइस मैं यहाँ पे आराम से मैं जोन के अंदर मैं पहुँच जाता हूँ। तो सामने वाला जो पहाड़ देख रहा हूँ वहाँ पे बंदा होता है, मैं बंदा को मैं कैसे पेलूँगा। और जोन भी आता है, मैं मेरे को जोन भी जाना पड़ेगा और बंदा भी सामने है, ठीक है। बंदा को मैं कैसे पेलूँगा पूरा देखना, ठीक है। watch out. तो गाइस यहाँ पे मेरे को ओम मिल जाता है। अब मज़ा आएगा तुम लोग को वीडियो देखने में। Come to me. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I never let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone. Watch out. I'm alright. It's so cold outside. I'm alone. I'm alright. It's so cold.
let's go. I don't wanna break down, always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side, and I'ma take pride. I will decide my fate, and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give